जय श्री राम, हर हर महादेव। Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Wake up every day feels boring. The same thing, routine in the morning. आज मैं जाने वाला हूँ कैनरी हिल और थोड़ा जाऊँगा, दौड़ूंगा, पीटी परेड दूँगा। तो आइए चलते हैं। अभी दोस्तों बस स्टैंड पहुँचने वाला हूँ। यहाँ से 5-6 किलोमीटर और आगे है कैनरी हिल। तो मैं यहाँ वहाँ जाता हूँ और आगे बताऊँगा। वीडियो में बने रहिए। ओके, लेट्स गो। Yeah, let's go. New year, new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way. Ain't nobody tell me shit, I'm on top of it. Writing hits that make other people feel like writing hits. We gon' get every little goal that we wanna get. Never quit, we don't even know what it means to quit. Write it down, what you want, what you need, what you see. Everything that you wanna be. Put it out in the world, that's your destiny. In your mind, what you need is to have believe. I'm gon' make it to the top. Cause I never stop, my own switch doesn't have enough. I think it's broken, I think it's lost. I guess that's why I never. काफी मजा आ रहा है और अब एक से एक व्यू देखने के लिए रेडी हो जाइए। मजा आएगा। और ये देखिए रास्ता काफी बिल्कुल गांव वाला फीलिंग। अभी हम हजारीबाग में हैं दोस्त। और दोस्तों जंगल का मजा ही कुछ अलग है। काफी मस्त नज़ारा। अभी मैं कहाँ पहुँच गया हूँ? कैनरी हिल। इधर से चलूँ? हाँ, सीधा सीधा इधर चलो। ओके, अगर अभी तेल खत्म हो जाएगी तो कैसा फील होगा? लेकिन वैसा होगा नहीं। हो जाएगा तो हो जाएगा। धक्का मारेंगे, क्या मारेंगे? कार्डियो होगा, कार्डियो होगा, कार्डियो भी हो जाएगा। काफी मजा आने वाला है दोस्त। और ये देखिए तो सुबह उठिए और Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. और दोस्तों मैं पहुंचे वाला बिल्कुल ही मस्त नज़ारा, बिल्कुल गाँव वाला फीलिंग। पहाड़ है, मेहनत कर सकते हैं। नया यंग लड़का हो, तैयारी कर सकते हैं। तो उसके लिए या जो भी हो, फिट रहने के लिए आपको माहौल वातावरण मिल जाएगा। सुबह का बात ही कुछ अलग रहता है। दौड़िए
प्रकृति के साथ प्रकृति से जुड़े रहिए, वॉकिंग करिए। ये खूबसूरत नज़ारा ये है। वाह, और सब मजा है। Let's go. 1, 2, 3, 4 steps I take from my bed to the floor. 5, 6, 7, 8. Will today be rough or will today be great? 9, 10, 11, 12. Lately I've been going through hell. 13, 14, 15, 16. Today's the day. Are you coming? Are you sick of being normal? I'm sick of being average. I'm sick of being mortal. I'm about to be a savage. I see a lot of things that I want, I will have them. I got a new mindset that I just established. I'll march through the cold with the nails on the pavement. I'll shovel that coal just to get out the basement. My story will be told, helping others make changes. I'll be so bold, they will watch in amazement. Am I gonna face it? Am I gonna chase it? Am I gonna start over? I keep waiting. Time is limited, quickly fading. Get my mind right, it's my time, you take it. Am I gonna face it? Am I gonna chase it? Am I gonna start over? I keep waiting. Time is limited, quickly fading. Get my mind right, it's my time, you take it. काफी दिनों बाद एकदम निश्चित ही बनेगा। तैयारी कर रहे हैं आप फिट के लिए, के लिए काफ़ी ऊंचाइयों पहुँच रहा हूँ। यहाँ पर पहुँचने का मज़ा जैसे आप अपने फील कर सकते हो। इस बार आए कैनरी था, ये लोकेशन देखिए कहाँ पर है, तब इसका मज़ा दिखेगा। और मैं तो काफ़ी दिनों बाद आया हूँ, तो मुझे इसका फील मैं तुरंत जान रहा हूँ कि कैसा फील होगा, लेकिन बहुत मज़ा है। तो मैं अभी और आगे दौड़ने वाला हूँ। यहाँ का माहौल ही कुछ अलग है। Only one day you will get success, but मेहनत तो करना होगा। Let's go, it's time to be the GOAT. It's time to enter God mode, man, let's get it going. I wanna be the greatest, energy is overflowing. I know I'm stoking the fire, my desire's taking over, not tired, I'm inspired, rewired. I know just what is required, my brain knows how to decipher the messages. Looking brighter, already paid up the piper. My game is getting much tighter, I feel my body on fire. Now it's game time, all the practice to prepare for this main time. I could do anything, that's my baseline. Go ahead and do you, I'ma make mine. You gon' read me in the headlines, always go up, I don't know a decline. On the globe
dreams we must have felt, and we know what we represent. So we'll keep fighting till the end, and we'll keep fighting till we win. This is our calling, this is our calling. Yeah, we'll keep fighting till the end, and we'll keep fighting till we win. This is our calling, this is our calling. Yeah, we'll keep fighting till the end. I hope you're ready for battle, you better get on the saddle. We got some demons to tackle, yeah. We bout to put on a show, these haters don't even know. They're in too deep like a hole, and they about to find out what it means when you enter into my house. How it feels when you always seem to strike out. Cause I don't lose, no I win, I go all out. The air is filled up with suspense. We've got our dreams we must have felt, and we know what we represent. So we'll keep fighting till the end, and we'll keep fighting till we win. This is our calling, this is our calling. Yeah, we'll keep fighting till the end, and we'll keep fighting till we win. This is our calling, this is our calling. Yeah, we'll keep fighting till the end. They can feel the storm, it's coming. They can hear the drum beat thumping. Off in the distance, we're the resistance. They gon' be the one who's running. They can feel the storm, it's coming. They मेन व्यू दिखाते हैं अभी ऊपर से। हाँ चलिए। सीधा के चक्कर में इसलिए हमेशा मुश्किल रास्तों को चुने, मंजिल का मजा ही अलग आएगा। कमांडो सख्त। काफी अद्भुत नज़ारा, ये बिल्कुल प्रेमी जी है। और अभी थोड़ी दूर और। पता नहीं चल रही है तो पहाड़ों की रास्ता लास्ट शोर कि तुम लोग बिल्कुल टावर पर पहुंच गए हैं, जिससे लग रही है कि सबसे ऊंचाई चोटी पर पहुंच गया हूँ। यहाँ सूर्य भगवान की किरणें बिल्कुल सामने लग रही है। यहाँ पे आप देखो, दिखा नज़ारा दिखाइए। यहाँ आपने आगे डेली प्रैक्टिस किया तो सक्सेस निश्चित मिलेगी, उसे कोई रोक नहीं सकता है। यस, मेहनत कर दो। सोने रहने से, बेड पर सोने रहने से कोई फायदा नहीं है, कुछ नहीं मिलने वाला है। वर्कआउट करो, मेहनत करो, स्वस्थ रहो, फिट रहो, हेल्दी रहो। जय श्री राम, हर हर महादेव। hey, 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 hey. Ooh. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Ooh. Hey, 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 hey. Wake up every day, feels boring. The same thing, routine in the morning. Grew up too fast without warning. And when it rains, it's pouring. I got dreams, big dreams. I wanna do big things, but I just can't seem to put it all together. I just wanna be seen. I'm jumping ship, I'm a diving. Middle of the ocean, swimming till I find it. I see an island out ahead, filled with things that I've wanted since I was a kid. Swim to it with every muscle I've got, sucking down water in my lungs
till I cough, but I won't give up. I'll never stop till I wash up on the sand or my heart finally stops. I will be the best, headed out for change. I just started on my quest. Yeah, the world will know my name. I'm excited, I'm obsessed. No one in my way but myself and a test. Yeah, I will be the best. Yeah, I will be the best. Life is just a game, I'll be playing till I rest. I'll be there to claim my own spot among the best. Deep within my mind, I'll put all my fear to rest. Cause I will be the best, yeah, I will be the best that I can. I gotta study, I'll cram. I gotta make up a plan to give me some kind of chance. I gotta enter a new mode or else I'll get KO'd. My life's at a crossroad, I'm ready to reload. I gotta learn some kind of lesson from my past. I made mistakes, but I learned how to react. जगह से नीचे आ चुके हैं और नीचे चल रहे हैं। लेट्स गो। चलिए वापस चलते हैं। दुनिया में नीचे की ओर मुश्किल नहीं है और सिर्फ हिलना चालू करें। मेहनत करें, स्टार्ट करें, धीरे धीरे स्टार्ट करें। ये नहीं कि एक बैग एक ही बार सब कुछ हासिल हो जाता है। इसके पीछे धीरे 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 मेहनत है। शुरुआत करें, अब जितना कैपेसिटी है उतना करें, धीरे धीरे अपने कैपेसिटी को बढ़ाएं और डे बाय डे आप अपना स्टेमिना में खुद ब खुद इम्प्रूव करेंगे और इसी तरह आप आगे बढ़ते जाएंगे। रुकना नहीं है, नहीं है, चलते रहिए। चलते रहिए, लाइफ का मजा लीजिए क्योंकि जीवन संघर्षीय है और संघर्षीय जीवन का मजा बाद में आता है। कुदरत के बीच और प्रकृति के बीच और मानव के बीच जो संबंध है प्रकृति का, वो बिल्कुल ही अद्भुत नज़ारा है जो आप देख सकते हैं कैमरामैन के साथ। और मस्त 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 इसमें आप वादियों में एंजॉय कर सकते हैं, लुत्फ उठा सकते हैं। लुत्फ उठा सकते हैं। ये लुत्फ आपको कहीं टाउन में कहीं इधर उधर कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ वो मिलेगा यहाँ पर प्रकृति में। ये देखिए, लग रहा है बिल्कुल सामने सूर्य भगवान सामने। हम लोग लगातार नीचे जैसे आए थे ऊपर छत पर पहाड़ों पर, इंक्रीज ऑर्डर से डिक्रीज ऑर्डर में आ रहे हैं और फिर इंक्रीज डिक्रीज जो खेल है, मेहनत है, वही आपकी ज़िंदगी में सफलता दिलाएगी। चाहे आप जो भी फील्ड में हो, अपना लाइफ सेट करो, अपना करियर को बेहतर बनाओ, मेहनत में। और जो टाउन में इधर उधर घूमने लफाबाजी करने सब छोड़ के सब पर फोकस करो, प्राकृतिक से जुड़े, ताकि आपको इसका फायदा मिल सके और मानव जीवन का आप लुत्फ उठा सके। करते हैं मस्त नज़ारा। और ये देखिए जैसे हम लोग आए थे रास्ता सामने है। इसी तरह दोस्तों, जिस तरह चढ़ाई में हम लोगों को कठिनाइयाँ हो रही थी, उसी तरह अब उतरने में उतना ही रास्ता आसान लग रही है। इसलिए ताकि कोई भी चीज़ को या घर मकान कोई भी चीज़ बनाते हैं, बनाने में बहुत समय लगता है, लेकिन बन जाने के बाद देखिएगा उसमें आप रह सकते हैं या कोई भी
समझ लीजिए आप आसानी से कोई भी कार्य को कर सकते कर सकते हैं। जैसे आप चढ़ाई में कितना मुश्किल लगा था चढ़ने में, लेकिन उतना ही आसान आपको नीचे उतरने में लग रहा है। तो सबसे पहले आप मेहनत करिए, पहले मेहनत, उसके बाद उसका फल आपको निश्चित ही मिलेगी। ये नहीं कि एक दिन आए और फल की चिंता करें, फल की चिंता मत करिए, सिर्फ मेहनत करते रहिए। नो एक्सक्यूज, नो एनी, नो कॉम्प्रोमाइज, ओनली वर्क हार्ड। मेहनत करो, आगे बढ़ो, सक्सेस कदम छुएगी, कदम। इसलिए कहता हूँ दोस्त, जिंदगी में जो भी चीज़ करो, ऐसा नहीं है कि कोई सिर्फ कोई डॉक्टर बोले, कोई इंजीनियर, सबका अपना अपना लाइफ है। तो आप जिस चीज़ में आपका माइंड सेट है, जो भी चीज़ करना चाहते हैं, जो भी चीज़ आपको अच्छा लगे, वो चीज़ चुनिए और उसे पूरा करिए, पूरा करिए, मेहनत से करिए, इतना मेहनत करिए, इतना मेहनत करिए, ताकि आप लाइफ में अगर अब कुछ हो या ना हो, माने या नहीं माने, वो बात अलग है, मगर आप इतना मेहनत कर लीजिए कि कुछ न कुछ अपने लाइफ में आप निश्चित हासिल कर सकते हैं। उसे कोई नहीं रोक सकता, दुनिया को कोई ताकत नहीं रोक सकता। ताकि भगवान भी ये देखते हैं कि बंदा मेहनत कर रहा है। बातें कम करूँगा और रनिंग का अब तो ताकि चढ़ाव में हम लोग कर लिया हूँ, तो रनिंग हम लोग को काफ़ी आसान लगेगी। इसलिए आप रनिंग आए थे तो जाएंगे भी रनिंग करके ही। तो स्टार्ट करते हैं और धूम मचाते हैं। My hands stable, I feel able to turn the tables, I could do this. Just keep moving, keep your hands up, stupid. I feel lucid, a new view and I can see the end, I can see my future, I can view it. जैसे चढ़ाऊ में पैर बढ़ाने में लगता है कि अब नहीं, लेकिन जितना आप बढ़ाइएगा पैर, उतने आने में इतना इजी लगेगा, सिर्फ लगेगा कि आप सिर्फ पैर रखने हैं। ओनली स्टेप रखिएगा, आप लगेगा कि आप 4 की जगह सीधा 8 कदम पहुँच गए। 100 मीटर 400 मीटर पता नहीं चलेगा, लेकिन पैर आपको संभालना होगा, क्योंकि आप ढलान में जा रहे हैं, तो उसको संभल के करना होगा। ज़्यादा पैर करिएगा और स्पीड में करिएगा, हो सकता है गिर सकते हैं, लुढ़क सकते हैं, ताकि आप चढ़ाव में किए हैं, पैर आपका काफ़ी जम गया होगा, पैर आपको काफ़ी पकड़ गया होगा, तो उसे आप धीरे करिए। ज़्यादा एक्साइटेड नहीं हो रहा है, आते हैं तो आप उसको ध्यान में रखिए और सावधानी पूर्वक दौड़े, क्योंकि पत्थर है, ऊपर खबर नीचे जगह है, पहाड़ है, तो आराम से दौड़े, जस्ट लाइक पैर और आराम से समय आने समय जगह पहुँच गया हूँ। आप इसका गाँव वाला आनंद फील कर सकते हैं, एकदम ऐसे ऐसे तो मज़ा लीजिए। छुट्टी का मज़ा अलग है, ये बिल्कुल ही अद्भुत नज़ारा। नीचे आ चुके हैं, I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gone live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna
ये देखिए दोस्तों, अभी मैं इसको ट्रेनिंग दे रहा हूँ। स्पीड में दौड़ो, अभी स्टार्टिंग है, अभी बहुत कुछ करना है। आगे बढ़ो, स्पीड में, धीरे से काम नहीं चलेगा, फास्ट फास्ट। दोस्तों देख सकते हैं आप, यही ट्रेनिंग करिए, मेहनत करिए और अपनी लाइफ को हेल्दी, फिट एंड अपने कैरियर को बनाइए। जो भी कैरियर हो, लाइफ गोल करिए। और आगे बढ़ो, चलो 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 चलो, कम ऑन। इसीलिए कहते हैं दोस्त, एक आदमी, एक दोस्त, एक ग्रुप साथ में होना आवश्यक है। कोच का होना बहुत ही आवश्यक है। चलो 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 चलो, यही तो है अकेले दौड़ना है, इससे दौड़ना में अंतर। चल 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 चल, कुछ नहीं, वहाँ तो दौड़ना होगा 1.5 किलोमीटर। यहाँ जब हार जाओगे तो वहाँ क्या होगा, सक्सेस नहीं कर पाओगे। लाइफ में सक्सेस करना है, माइंड सेट करो, चिल्लाओ चिल्लाओ, दौड़ो, कम ऑन कम ऑन। एक स्प्रिंट और मारो, 100 मीटर फास्ट, 100 मीटर मारो। चलो स्टार्ट, 1 2 3। ये 100 मीटर वाला दौड़ नहीं है, अरे बंदे, एनर्जी है, एनर्जी जहाँ से ख़त्म होती है वहाँ से स्टार्ट करना चाहिए। लास्ट चलो 50 मीटर, 50 मीटर और। तो एक बार स्पीड मार के देखो, चाहे तुम गिरो या कुछ हो। चलिए, इसे ही कहते हैं ओरिजिनल मेहनत। घूम के और ये लफा गिरा जिम से कुछ, जिम बाद में पहले मेहनत। ओके, कैसा फील हो रहा है? बहुत थका हुआ। हाँ ओके, ठीक है दोस्त, बैठना नहीं, ठीक है? अभी पैदल चलो, कहा कि आप अभी दौड़े हो, अचानक बैठोगे, ब्लड प्रेशर अभी चल रही है फास्ट, तो उसे आप धीरे धीरे श्वास खींचो, धीरे धीरे दम लो और उसको धीरे धीरे शरीर को रिलैक्स करो। ओके ठीक, चलो फास्ट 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 फास्ट। ओके, आज का रनिंग, दौड़, कार्डियो जो भी है टोटल चीज़ हम लोग ख़त्म कर लिया है और अपने घर की ओर प्रस्थान कर रहा हूँ। कैमरामैन को भी आज जो आया हूँ, सिर्फ कैमरा करने से ही कुछ नहीं होगा, कार्डियो करना होगा, उसके लिए मेहनत करो, तभी कुछ इसमें भी परफेक्ट बन। ओके तो काफ़ी रिलैक्स और काफ़ी अच्छा अनुभव रहा, मज़ा आ गया। आज का वर्कआउट वाकई प्रकृति के साथ वर्कआउट करने, मेहनत करना, व्यू एक अलग ही मजा। काम कर रहा हूँ, ये है बस स्टैंड। हेल्दी रहिए। काफ़ी मज़ा आया, फाइनली अपने घर पहुंच गया हूँ और इसीलिए कहता हूँ फिट रहे, हेल्दी रहे, मस्त रहे, मेहनत करें।